दोस्तों ये एक लड़का है। क्या आपको लगता है कि ये लड़का है? ये लड़का है, मेकअप करके लड़की बनना चाहता है, क्योंकि इसको समंदर के किनारे जाकर प्रैंक करना है और उस प्रैंक में इसको लड़की का रोल निभाना है। ये देखिए उसने मेकअप करके कितना ज़बरदस्त लड़की का रोल किया है और वो बिल्कुल पहचान में नहीं आ रहा है कि लड़का है या लड़की। वो पूरी तरह से लड़की नज़र आ रहा है। अब वो समंदर के किनारे बैठ चुका है और लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा है, लेकिन लोगों को अभी तक समझ में नहीं आया है कि ये लड़का है। उसकी वो लड़कियों की अदाएँ बता रहा है और देखिए किस तरह से उसने ज़बरदस्त मेकअप किया।